रोटियों के निकलते ही ये नेवला उन्हें पानी में डुबोकर किनारे रखने लगता है और फिर बावर्ची के डांटने पर कहता है, उस्ताद जो कस्टमर आया है उसने कहा मेरे दांत नहीं है, नरम नरम सी रोटियां लाना, इसलिए भिगाकर ले जा रहा हूँ। और फिर यहाँ आकर रसगुल्लों पर चटनी डालने लगता है। तभी आदमी कहता है, अबे ढक्कन तू सठिया गया है जो मीठे पर चटनी डाल रहा। तो कहता है, अबे जो कस्टमर आया है ना उसने कहा है मेरे लिए मीठा ले आओ, लेकिन मुझे शुगर है तो कम मीठे वाली मिठाई लाना, इसलिए चटनी डालकर दोनों का डोज सेम कर रहा हूँ। इधर दोनों बावर्ची जाकर सारा वाकया मालिक को बताते हैं। फिर तीनों उसके पास जाकर देखते हैं तो बल्ब को सालन में डाल रहा होता है और मालिक के पूछने पर कहता है, मालिक वो कस्टमर कह रहा था मुझे मैदे का मसला है, मेरे लिए लाइट सालन ले आओ, इसलिए ये सालन और ये लाइट हो गया ना लाइट सालन। लेकिन आगे देखने से पहले इस फोटो के लिए लाइक सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी कमेंट कर दें। फिर मालिक द्वारा झल्ला के निकाले जाने पर कहता है, मालिक आप देखना कस्टमर उंगलियां चाटेगा। तब तीनों कहते हैं, ठीक है अगर ऐसा हुआ तो हम तीनों तुझे 5-5 हजार रुपए देंगे, वरना तुझे यहीं गाड़ देंगे। लेकिन कस्टमर को खाना बहुत पसंद आता है और तीनों को पैसे देने पड़ते हैं। बाद में ये पैसों को आपस में बांट लेते हैं। दरअसल ये इनकी मिली भगत रहती है।